Good evening. Once again, welcome back to my channel, Mindful English with Shivani Sharma. Today, we are going to do a poem of 9th class, that is The Lake Isle of Innisfree. It is in the book Beehive. And the poet of the poem is William Butler Yeats. William Butler Yeats, basically, he was an Irish poet and he belonged to 20th century. ठीक है, वो 20th century को belong करते थे, and he was a very famous poet of that time, and he had written many poems and other literary works, and I think this is one of his most popular poems, you can say. And the Lake Isle of Innisfree is what he is discussing in this poem is what he is trying to convey is the importance of nature in his life. This lake where he had spent his childhood, उसने अपना बचपन जो है उस लेक के पास जो है स्पेंड किया है, और उसके बाद वो आके बड़े होके, जैसे हम लोग इन द सेंस, अगर मैं अपनी उसकी बात करूं, बचपन अगर किसी का अगर गांव में गया है तो वो आके बड़े शहरों में रहना शुरू हो गए, और फिर वो जो विलेज लाइफ है उसकी शांति, वो नेचुरल सराउंडिंग्स, वो सब कुछ याद आता है. So same thing is happening with this poet also. He had spent his childhood near this lake, right, which is the Lake Isle of Innisfree, and now he is living in London. When he is living in London, so obviously London की life है जो वैसी तो नहीं होगी लेक के आसपास की, तो he is just remembering all that, all those kind of peaceful surroundings, the kind of noises which he used to listen when he was a child. अब जब आप नेचर के पास रहोगे, प्रकृति के पास रहोगे, तो आपको कैसी आवाजें आएंगी? पेड़ों की आवाजें, पक्षियों की आवाजों, पानी झरने के चलने की आवाजें, नदियों की, इस तरह से, है ना. और जब आप शहर में रहते हो, दिल्ली में रहते हो, किसी क्राउडेड सिटी में रहते हो, या वहां पर जैसे भी आपको हॉर्न की आवाज आई थी ना, सुबह उठो तो सुबह से ट्रैफिक की आवाजें. So I mean, the life is not that kind of peaceful in cities. So this poet is missing all that, right? एक दिन वो लंदन के किसी ब्रिज से उस पे डिवाइडर पे या कहीं पर भी खड़ा है, missing, is getting nostalgic about his life. कह रहे वहां काश मैं वहां जाके रहूं, है ना, और वहां पर एक छोटा सा एक अपना कैबिन बनाऊं, और कैबिन वो ट्विस्टेड स्टिक्स का, लकड़ियों का हो, जिसके ऊपर मैं क्ले से उसकी काम करूं, मतलब क्ले से उनको कवर करूं. वहां जो मधुमक्खी का छत्ता हो, जब मैं उठूं तो वहां पानी की, नदी की, जो लेक की, उसकी आवाजें आए, या जो बर्ड्स की हैं, इस तरह से. बट ही इज मिसिंग ऑल दैट, राइट. सो अब आप एक काम करिए, just take out your books. This is the book Beehive, right? And it is on page number 54. Honestly, I'm not very good at sharing the screens and all that, right? So I cannot. और वैसे भी आपको बुक उठा के थोड़ा सा आदत डालिए उसको खुद पढ़ने की, खुद उसके लिए. ये आवाज आई ना हॉर्न की, ये सिटी लाइफ थी, ठीक है. ओके. The Lake Isle of Innisfree. This well-known poem explores the poet's longing for the peace and tranquility of Innisfree. ठीक है, जो उसकी पीस है, शांति है. ट्रांक्विलिटी का मीन्स भी शांति होता है, और पीस का भी. लॉन्गिंग फॉर, उस चीज की इच्छा है, उस शांति को, उस पीस को एक्सपीरियंस करने की इच्छा है. Innisfree, a place where he spent a lot of time as a boy. This poem is a lyric. Lyric जो है एक, this is a kind of poem. जैसे lyric है, ballad होती है, sonnet होती है, बहुत सारा की जो वो 9th class में इसकी वैसे मुझे लगता है कोई जरूरत नहीं, but in some other video I can discuss all this also. Right now I will arise and go now and go to Innisfree. कि मैं अब उठूंगा और मेरा मन करता है चला जाऊं, मैं Innisfree चला जाऊं. And a small cabin built there of clay and wattles made. और वहां पर एक छोटा सा कैबिन बनाऊं, ठीक है, किसका? वैटल्स का और क्ले का. वैटल्स यहाँ पर नीचे मीनिंग लिखा भी है, ट्विस्टिक से ऐसे मुड़ी हुई को लकड़ियां जो होती हैं उसकी, वहां के. 9 bean rows will I have there, a hive for the honey bee, and live alone in the bee loud glade. ठीक है, और वहां पर जो है मैं अकेला, इतनी खुली जगह में अकेला रहूं.
इसका मतलब ये नहीं है कि वो लोगों के साथ नहीं रहना चाहता। अकेला मीन्स कि शांति हो आसपास ना, मतलब मुझे ये शोर शराबा जो लंदन के शहर है ना, कारों का, बसेस का, ये सारा है, लोगों की भीड़, ये मुझे कुछ नहीं चाहिए। ठीक है। और वैसे कई बार सच में, अभी आप अगर आप सुनने वाले स्टूडेंट हो, आपको नहीं लगता होगा, कई बार लगता है कि बड़ा कंजस्टेड है ये सब कुछ, है ना। जैसे अभी मैं किसी और सिटी में होके आई हूँ, दिल्ली से दूर, तो वहां पर थोड़ा ट्रैफिक कम है, सिस्टमेटिक है, सुबह उठो तो कोई शोर नहीं है, कुछ नहीं है, तो कई बार लगता है कि लाइफ थोड़ी सी, थोड़ा लाइफ को थोड़ा आराम से स्लोली चलना चाहिए। हम तो यहाँ ऐसी भाग दौड़ मची रहती है। चलो खैर, एनीवेज, एंड आई शैल हैव सम पीस देयर, कह रहा वहां पर जब मैं रहूंगा तो कम से कम मेरे पास थोड़ी सी शांति रहेगी। फॉर पीस कम्स ड्रोपिंग स्लो, ड्रोपिंग फ्रॉम द वेल्स ऑफ द मॉर्निंग टू वेयर द क्रिकेट सिंग। वेल्स का मतलब होता है पर्दा, VEIL वे, ठीक है, कि वहां से जो शांत धीरे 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 ऐसे मतलब आएगी। देयर मिडनाइट्स ऑल अ ग्लिमर एंड नून अ पर्पल ग्लो, ठीक है, वहां सुबह का रंग, शाम का, ये सब सूरज का उगना, सूरज का छिपना, ठीक है, ये सारी जो है ना, अब जो रंग होंगे ना, वो भी एक अलग होंगे, कलर्स जो होंगे उसके। एंड इवनिंग्स फुल ऑफ लिनेट्स विंग्स, ठीक है, शाम को जो है गई इस तरह से एक छोटा सा ब्राउन कलर का कोई बर्ड होता है, उस मतलब उसको मैं देख पाऊंगा। उसको याद होगा कि जब मैं वहां पर रहता था तो ये वाले बर्ड्स वगैरह जो आसपास घूमते थे। आई विल अराइज एंड गो नाउ फॉर ऑलवेज नाइट एंड डे, ठीक है, हमेशा दिन रात में वही रहूं। आई हेयर द लेक वाटर लैपिंग विद लो साउंड्स बाय द शोर, SHORE, शोर, शोर होता है किनारा, नदी का किनारा, समुद्र का किनारा वैसे होता है, ठीक है, कि वहां पर लेक वाटर, पानी के कभी आप ध्यान देना भी घूमने जाते हो, है ना, स्पेशली मैं ये यंग जनरेशन को बोलना चाहती हूँ, कभी आप घूमने जाते हो ना, हरिद्वार, ऋषिकेश, या फिर किसी भी नेचुरल्स में जाते हो, उस पानी की आवाज को सुनने की कोशिश करा करो। जस्ट एंजॉय दोज ब्यूटीज ऑफ नेचर, ठीक है। खाली मतलब ऐसा नहीं कि हम घूम के आ जाएं, है ना, उसको जस्ट फील दोज एक्सपीरियंसेस, फील दैट ब्यूटी ऑफ नेचर, फील द वॉइसेस ऑफ नेचर, फील द पीस ऑफ नेचर, ठीक है। While I stand on the roadway or on the pavement, से देखा ये तो मैं लंदन के पेवमेंट पे, रोड पर खड़ा हूँ, I hear it in the deep heart score, ठीक है, उसके दिल में ना वो जो आवाजें हैं, वो दिल में जो शांति है, वो दिल में जो ब्यूटी है वहां लेक की, वो उसके अंदर बसी हुई है। तो वहां पर वो खड़ा हुआ उस चीज को याद कर रहा है कि काश मैं वहां जाके दोबारा से उसको रह पाऊं, राइट। सो दैट मीन्स what this poem stands for. This poem, that means the poet wants to go back to the lake Isle of Innisfree. He really wants to escape from the crowded cities of his city, crowded city of London, and he just wants to escape from the humdrum humbug जिसको बोलते ना, उससे जो है दूर जाना चाहता है, राइट। एंड ही वांट्स टू लिव देयर अलोन, वहां पर वो अकेला रहना चाहता है। ही वांट्स टू एक्सपीरियंस दैट पीस, ही वांट्स टू एक्सपीरियंस द जॉय ऑफ दैट हैप्पीनेस, राइट। उस शांति को वो जो है एक्सपीरियंस करना चाहता है। एंड ही यूज्ड टू लिव इन द ओपन स्पेस ऑफ द फॉरेस्ट। YEARNS होता है, अब मैं यहाँ पर लिख नहीं पाऊंगी, ठीक है, उसका मतलब किसी चीज की इच्छा करना। सो आपको इसमें यही याद रखना है कि what does the poet want to convey? He wants to convey why does he want to go back to that place, right? And why does he want to run away from? What is he really missing in his life? कि वो मतलब उस लाइफ में से क्या, मतलब वहां पर जो है वो क्या मिस कर रहा है, राइट। आई थिंक मुझे लगता है कि ये पोम अब आपको क्लियर होगी जब आप ये पोम कर लोगे। इनके ये मीनिंग्स आप देख लेना, मीनिंग्स कौन से हैं, कुछ मीनिंग्स तो बुक में दिए हुए हैं, लेकिन उसके बाद आप देख सकते हो। विल का मीनिंग ग्लिमर का, लैपिंग का, पेवमेंट का, शोर का, वैसे आसान से हैं। डिक्शनरी उठाइए और इसकी मीनिंग देखिए। इट विल टेक ओनली 5 मिनट्स, बट इट विल गिव यू काइंड ऑफ सेटिस्फेक्शन दैट यस यू नो हाउ टू लुक फॉर द मीनिंग्स। और जब हम खुद मीनिंग देखेंगे तो वो आपके दिमाग में हमेशा रहेंगे। इट इज वेरी इजी फॉर मी कि मैं आपको यहाँ पर लिखूं और दिखा दूं। इट विल टेक ओनली 1 मिनट 2 मिनट, बट आई वॉन्ट यू पीपल टू लुक फॉर दिस मीनिंग्स, ठीक है। इट आई जस्ट वॉन्ट टू मेक यू वेरी independent kind of learning. You must know how to learn, you must know how to do the things yourself, okay.
So thank you so much for watching my videos and encouraging me by asking कि मैम ये वाली बना दीजिए और वो वाली बना दीजिए, ठीक है। थैंक यू सो मच, क्योंकि ऑब्वियसली अगर आप लोग वीडियो नहीं देखोगे तो मेरा बनाने का क्या फायदा, तो मेरा आपको थैंक यू करना बनता है। ओके, सो आई एम जस्ट स्टॉपिंग दिस रिकॉर्डिंग। थैंक यू सो मच, थैंक यू।